Assalamualaikum everyone. Apa kabar? Saya harap pada baik dan menikmati hidup. Video hari ini singkat menarik. Nama saya Malik Usama. nama saya Talal Ahmad. nama saya Malik Abdullah. तो आज के वीडियो का टाइटल है टिलोलट उलट यंग लगी वायरल मूवमेंट लंग का बस सजीम ट्रांस टिलोलट बासुरी. Bagi yang belum bilangan channel ini, silakan like, comment dan subscribe. जाके kita वीडियो berikutnya. चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ. Let's start video. Masmip channel, subscribe this channel and Let's start. Indonesia Cobra Bus. ये दोनों क्या कर रहे हैं सड़क पे? ये क्या कर रहा है? आ गई है बस आ गई है. आप इनका डांस देखें. आप ये करने लगे हैं Yes. इनका डांस देखिए. नागिन डांस. आ गई है. सोमवार का हाल है. फुल इंजॉय कर रहे हैं Yes. बस के हालत को. बस हम का भी हाल full है enjoy कर रहे स्नेक जैसा. और बस भी बहुत ही कमाल Yes. कमाल की बस है. और भारत भी बहुत कमाल है. Haran तो बहुत ही कमाल है. स्नेक हारन पपा बहुत ही बड़ी बस बनाई है और बहुत ही कमाल. इसके Yes, फीचर yes. भी बहुत बहुत कमाल है. अगर एक बस का हारन इतना कमाल है तो उसके अंदर का निज़ाम कैसा होगा और उसके फीचर कैसे होंगे. बहुत ही कमाल बस है और बहुत ही सब बड़ी उसके वीडियो है. पीछे सब पीछे आगे वीडियो बना रहे हैं. Yes. बहुत ही क्रिस्पी Video बहुत ज्यादा. यार. इतनी
दिस ब्यूटीफुल भारत। कभी आपको भी मौका मिले आप भी इस बस में सफ़र करें, क्योंकि आप ऑलरेडी इंडोनेशिया में हैं। और जो पहले डांस गा रहे थे अब वो आपके पीछे पीछे जा रहे हैं। ये बस हमारे आसपास से इतनी खूबसूरत बस है। SJM इतनी ज़्यादा स्पीड में जा रही है कि जो साथ आ रहे हैं उनसे भी नहीं पकड़ी जा रही बस। इतनी ज़्यादा स्पीड में जा रही है, हाई स्पीड में जा रही है। बहुत ही अच्छी बस है, इसी तरह है ना। और ये बस आ चुकी है अपने स्टेशन पे, अपने अड्डे के करीब आ चुकी है। और लोग जहाँ से गुजरे वीडियो बनाते हैं। और ये थी आज की वीडियो जिस पे आपने देखी इंडोनेशिया की SJM ट्रांसपोर्ट की न्यू बस, जो कि बहुत ही खूबसूरत और जिसके हारन भी बहुत कमाल है, जिसमें एक हारन है नागिन। और मुझे आज की वीडियो देखने का बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया। मुझे भी आज की वीडियो देखने का बहुत ही मजा आया है। नागिन वाला म्यूजिक को मैंने बहुत इंजॉय किया। मुझे भी आज की वीडियो देखने का बहुत मजा आया। मुझे बस का हॉर्न बहुत अच्छा लगा है। हम इस तरह की वीडियोस पे रिएक्शन देते मिलते रहेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।